subscribe to my channel, and also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification. मेरा नाम रघुवीर सिंह है, निवासी नालागाराम पचोखरा टुल्ला तहसील से हूँ। 8 दिन पहले ओलावृष्टि हुई, उसमें किसान का 30-35% नुकसान था। और अब की बार हुई है रात, जहाँ तो 80% से कम ना आती, फसल बिल्कुल बर्बाद है। खाने पीने की लिए बहुत बड़ी मुश्किल खड़ी है किसानों के सामने। और अधिकारी की बात करो तो अधिकारी तो वहीं बैठे बैठे अपने फाइल पर काम पूरा कर देंगे, मैंने कहा जरूरत है आवे की। अभी तो कोई आया नहीं, कहीं जाएंगे कहीं नहीं जाएंगे, किसी को मिलेगा किसी को नहीं मिला, ऐसा ही होता है, होगा ऐसा ही। बहुत बड़ा नुकसान है मेरा। 35,000 रुपये लाग लगी थी। 8 बीघा मेरे पास फसल थी, ये खीरा की, लौकी, तोरई, भिंडी, मूली, हरा धनिया, सारा चीज़ मेरा नष्ट हो गया। मेरा नाम इंदल सिंह है, सन ऑफ श्री बंगाली बाबू। टुंडला तहसील के अंतर्गत मेरा गांव आता है। गांव मेरा गाले में है, पचोखरा ग्राम सभा का रहने वाला हूं। सरकार से क्या मदद चाहते हैं इसमें? अब सरकार मेरे को क्या देगी? मैं तो कुछ नहीं मिल जाए वो भी मैं कह रहा हूं। मेरी लाग जो नष्ट हो गया है, मेरा बीज के पैसे वापस आ जाए।